जी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये हमारी बनाई गई आवाज़ बहुत पसंद आएगी। दूसरी बात ये कि मैंने आप लोगों के लिए ये जो आवाज़ बनाई है, इससे आप लोगों से एक मशवरा करना था मैंने कि ये जो आवाज़ मैंने बनाई है, ये जो है बग़ैर मादी के मैंने आवाज़ बनाई है। तो अगर इसमें मादी की आवाज़ लगाई जाए, यानी कि बटेरी की आवाज़ लगाई जाए या किरक लगाई जाए, तो फिर ये आवाज़ कैसी बनेगी। तो आप लोगों से यही पूछना था मैंने। तो ये इस पूरी रिकॉर्डिंग को सुन के आप लोगों ने मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताना है कि ये आवाज़ ऐसे ही ठीक है या कि इसमें किरक लगाई जाए। तो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक करना, अगर अच्छी नहीं है तो डिसलाइक कर दिया करें, इसमें नाराज़गी वाली बात नहीं है। तो मैं आप लोगों का, सब मेरे प्यारे दोस्तों के कमेंट्स में मैं इंतज़ार करूंगा कि आप लोग मुझे क्या राय देते हैं। तो चलिए, आप लोगों के लिए ये जो रिकॉर्डिंग मैंने बनाई है तो सुनते हैं।